भयंकर बेगर माड़ी आसुची बात्या नौल जार प्रभाव में ओडिशा रे प्रबल वर्षा सह झड़ तूफान होगा सहित एका सांगरे लघुचाप एवं बात्या ओडिशा उपरे प्रभाव पकेब जहाँकि सबुठारु बड़ विपद सृष्टि करिवो से नहीं पाणीपाग केन्द्र जारी कला सतर्क सूचना तेबे यार प्रभाव केते तारिख ठार ओडिशा रे देखिबा पई मिलिबो निश्चय जानि रखंतु तासो वीडियो भलो लागिले लाइक करबा सहित चैनल को सब्सक्राइब कर रखितांतु सब समय पाणीपागर ताजा अपडेट पाई परिबे। तेबे बात्या नौल को नहीं आसिला नुआ रिपोर्ट जहाँकि एका सांगरे लघुचाप एवं बात्या ओडिशा रे माड़ करिवे जहाँकि पाणीपाग केन्द्र देला नुआ सूचना। तेबे एही नौलटी लघुचाप क्षेत्र होई पूर्व फिलिपाइन्स रे सृष्टि होइतिला एवं फिलिपाइन्स को वेलमार लो प्रेशर होई परे शक्तिशाली हैला एवं यह साउथ चाइना सी सागर रे झड़र रूप नेला नौल। आज यह वियतनाम रो केंद्रीय तट दानद निकट रे लैंडफॉल करिवो एवं यह स्थलभाग छुईला परे बात्या पवन रो बेग 130 किलोमीटर प्रति घंटा रहिबो। यह 24 घंटा मध्य वियतनाम दे थाईलैंड रे प्रवेश करिवो। यह परे दुर्बल होई डिप्रेशन रो रूप नै लघुचाप क्षेत्र रे परिणत हेबो एवं यह म्यांमार दे आसंता काली बा 20 तारिख सकाळे उत्तर पूर्व बंगोपसागर रे प्रवेश करिबा सहित लघुचाप सह मिसी आहुरी शक्तिशाली होई डिप्रेशन रूप नेबा सहित ओडिशा आड़क मुहाइब बोली पाणीपाग विभाग तरफ सूचना दिया जायछि। जार प्रभाव में ओडिशा पश्चिमबंग छत्तीसगढ़ आंध्र प्रदेश बिहार झारखंड सहित मध्य प्रदेश में पर्यायक्रमे प्रबल वर्षा हेबो। तेबे आईएमडी रो सूचना अनुसार सेप्टेम्बर 20 रु 26 जाए प्रबल रु अति प्रबल वर्षा लागि रहिबो। तेबे पाणीपाग केन्द्र रु दिया जायथिबा रिपोर्ट अनुसार सोमवार एवं मंगलवार पश्चिमबंग उपरे प्रबल वर्षार संभावना रहिथिबा सहित मंगलवार गुरुवार मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश उपर प्रबल रु अति प्रबल वर्षा होगा सहित स्थिति संगीन होबार रही। यह ओडिशा रे पुणी 3 दिन रु 6 दिन पर्यंत लगी रहिबो प्रबल झड़ वर्षा जहाँकि एबे बड़ खबर। यह सब पाउल को नहीं आगु कौन बड़ अपडेट आसुची से नहीं जानिबा पई चैनल को सब्सक्राइब कर रखिथांतु सबु समय पाणीपागर ताजा अपडेट पाई परिबे।